7010 ऑप्टीप्लेयर i5 उबंटू, और इसमें डाला जाएगा रैम। तो इसका डेस्कटॉप का अभी ओपन कर रहे हैं, और इसमें रैम डालेगा सुभाष भाई, इधर है, जो कि अभी यहाँ का डेस्कटॉप सपोर्ट इंजीनियर है। शकल से बहुत ही खूबसूरत आदमी है। अभी इसको ओपन कर दिया है, अभी इसमें रैम डालेगा। रैम डाल दिया गया है, अभी बस ढक्कन बंद करके इसका एक बार डिस्प्ले टेस्ट हम कर लेंगे। बस इतना ही इजी टास्क है, और ये कंप्लीट हो गया। अभी इसका हम डिस्प्ले टेस्ट करेंगे। चलिए सर लेके जाइए, वहाँ पे डिस्प्ले चेक होगा। चलते हैं, टेक्नीशियन बहुत ही धीमी चाल। अभी चेक होगा। ये मॉनिटर, कीबोर्ड, पूरा सेटअप क्या हुआ है। पावर बटन को प्रेस करेंगे, अभी ऑन हुआ है। अभी जाएंगे डिस्प्ले में, और F2 कंटिन्यू प्रेस करते जा रहे हैं ताकि हम लोग बायोस में पहुंच सकें। और आ गए हम बायोस में, और जो रैम डाला गया था वो है 8+8, दोनों स्लॉट में है 16 GB रैम। थैंक यू। तो कानवाई ब्लॉग, और यहाँ पे सोवी जिनके साथ सोवी? टेक्निक